हाय गाइस, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल इसी अपदेश में। मैं हूँ अपदेश। आज हम जानेंगे 10 आईएएस के सवाल। मैंने आपसे पिछले वीडियो में पूछा था कि महाबली रावण का असली नाम क्या था। इसका जवाब है दशग्रीव। रावण का असली नाम दशग्रीव था, ना कि दशानन या लंकेश। ये नाम उसके बाद में पड़े थे। चलिए दोस्तों, हम अपना आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला सवाल है, शीशे का सिक्का किस शासकों द्वारा जारी किया गया था। इसका जवाब है सातवाहनों द्वारा शीशे का सिक्का जारी किया गया था। हमारा दूसरा सवाल है, कोणार्क का सूर्य मंदिर किस वंश द्वारा बनाया गया था। इसका जवाब है गंग वंश द्वारा। हमारा तीसरा सवाल है, जापान की राजधानी क्या है। इसका जवाब है टोक्यो। जापान की राजधानी टोक्यो है। हमारा चौथा सवाल है, मरने के बाद इंसान का वजन कितना कम हो जाता है। जवाब है 21 ग्राम। मनुष्य का 21 ग्राम वजन कम हो जाता है। हमारा पांचवा सवाल है, भारत में किसकी गाड़ी पर आज तक नंबर प्लेट नहीं लगी। इसका जवाब है प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, राज्यपाल और गवर्नर की गाड़ियों पर नंबर प्लेट नहीं लगी है। इनकी गाड़ियों पर अशोक स्तंभ लगा होता है। हमारा छठा सवाल है, वह कौन सी चीज है जो नाम लेते ही टूट जाती है। इसका जवाब है शांति या चुप्पी। नाम लेते ही टूट जाती है। हमारा सातवां सवाल है, भारत के किस राज्य में सूर्य सबसे पहले निकलता है, अथवा भारत के किस राज्य को उगते सूर्य की भूमि कहा जाता है। इसका जवाब है अरुणाचल प्रदेश को, जहां पर सूर्य सबसे पहले निकलता है। इसे उगते हुए सूर्य की भूमि भी कहा जाता है। हमारा आठवां सवाल है, किस जीव की 8 आंखें होती हैं। इसका जवाब है स्टारफिश। मछली की 8 आंखें होती हैं। हमारा 9वां सवाल है, भारत का सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा प्रधानमंत्री कौन है। इसका जवाब है डॉक्टर मनमोहन सिंह, जो भारत के सबसे ज्यादा पढ़े लिखे हुए प्रधानमंत्री हैं। हमारा आज का आखिरी सवाल है, कौन सा पक्षी है जो छूने से मर जाता है। इसका जवाब है टिटोनी नामक पक्षी, जो छूने से मर जाता है। हमारा आज का सवाल आपके लिए, औरत का ऐसा कौन सा रूप है जिसे सब देखते हैं लेकिन उसका पति कभी नहीं देख सकता है। यदि इसका जवाब पता हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। यदि आपको वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।